मैं सदिक्कन बोल रही हूँ। हाँ, मैं सदिक्कन हूँ। सदिक्कन, कितना खूबसूरत नाम है ना मेरा। जाने किसने रखा होगा ये नाम सदिक्कन। शायद मेरी माँ, बाबा या फिर किसी और ने, नहीं जानती, लेकिन खूब नाम है सदिक्कन। मगर हाँ, मैं उतनी खूबसूरत तो नहीं थी। सच, सदिक्कन खूबसूरत तो कभी थी ही नहीं। ना जाने कब, कहाँ और कैसे पैदा हुई मैं, और क्यों पैदा हुई मैं। कौन थे मेरे माँ बाबा? कहाँ थे मेरे माँ बाबा? कब उनसे बिछुड़ गई? क्यों उनसे बिछुड़ गई? कैसे उनसे बिछुड़ गई? किसने जन्म दिया? किसने पाला? किसने फेंका? किसने उठा लिया? हजारों ख्याल थे मेरे मन में, हजारों ख्याल। हजारों सवाल थे मेरे सामने, हजारों सवाल जिनके जवाब मैं जानना नहीं चाहती थी। कुछ पता नहीं, कुछ याद नहीं, क्यों लोग पगली कहते मुझे। क्या सचमुच में पागल हूं, या लोग चाहते कि मैं पागल हो जाऊं? क्या सदिक्कन हर जन्म में पगली होती है? काश मैं भी उनमें से एक होती। मेरा सही क्या, गलत क्या, सच क्या, झूठ क्या, भविष्य क्या, भूत क्या। छुटपन की याददाश्त बहुत छोटी थी मेरी। शायद हवा, पानी और वक्त की ताकत के भरोसे ही जिंदा रह रही थी मैं, वरना पगली सदिक्कन को कौन अपनाता है। हम पगलियों का कोई अपना नहीं होता। गर्मी में जलते हुए, जाड़े में गलते हुए, अकेले चलती रही, भूखी प्यासी रहकर भी पलती रही। एक दिन जब होश संभले, इंसानों की इस बस्ती में कुकर मुत्ते सी उगाई थी मैं। घुटने निकली बदरंग सुतनी, ऊंची तंग कमीज में चाह के भी छुप नहीं पाई मैं। मैली कुचली सदिक्कन उलझी लटें लिए कुछ वहशियों की नजरों में उलझने लगी। मैं बड़ी हो रही थी और खड़ी हो रही थी। ठीक तभी मेरा जिस्म लहू के थक्के उगलने लगा। मेरा गदराया जिस्म और मैला पैरहन देख कुछ भेड़ियों की नजरें गदलाने लगी। मैं सहम गई थी। पगली थी, फिर भी कुछ तो समझ ही गई थी। तब और ज्यादा डरने सहमने लगी थी। अपने पैरहन से कतई परहेज नहीं था मुझे, पर मैंने कई भद्दे घिनौने होठों से खून सनी लार टपकते देखी उन दिनों। कितनी अजीब बात थी। गरजती गालियों की जगह चिपचिपी लार ने ले ली अचानक। नफरत, हिकारत के बदले मोहब्बत और वहशियत के सैलाब उमड़े यकायक। सदिक्कन का न घाट था न घर था। तभी तो वही हुआ कि जिसका डर था। मगर सबसे बेखबर सहमी सदिक्कन किससे कहे वो बात कि अनजाने में क्या क्या हुआ एक रात उसके साथ, और क्या बताती मैं और किसे बताती मैं। मुझे कुछ समझ नहीं आया। मेरे जिस्म को भारी कर दिया उन कमबख्तों ने, और इन सबसे अनजान बेसहारा पगली सदिक्कन कुछ वहशी भूखे बेड़ियों का ग्रास बन चुकी थी। गिद्धों के पंजों में छटपटाती सदिक्कन नुचती रही, कटती रही, बटती रही रात भर, कहीं बार बार बार। किसी ने नफरत नहीं की, किसी को परहेज नहीं था उन दिनों। उस वक्त मुझसे मैं कच्चा गोश्त बनकर लुटती थी रात भर। किसी ने नोचा, किसी ने निगला, किसी ने चबाया, किसी ने उगला। बहरा हो गया था पूरा गांव।
किसी ने उस वक्त मेरी चीखें नहीं सुनी। अब तक चिल्लाती मैं, पगली की पुकार क्यों कोई नहीं सुनता। कच्ची उम्र में कमजोर जिस्म पे धीरे धीरे बोझ पड़ने लगा और मेरा पागलपन भी बढ़ने लगा। फिर लोगों का नजरिया भी बदलने लगा। सदिक्कन केवल पगली नहीं रही, लोगों की नजरों में बदचलन आवारा हो गई थी। किसी ने हमदर्दी नहीं की, सबने मन मर्जी की। मेरे संग मुझ पर थूका गया, मुझे धकेला गया, मुझे पीटा गया और मेरे बालों की लटों को मुट्ठियों में जकड़कर काटा, फिर गांव की सरहद तक घसीटा गया। मैं अपना भारी जिस्म संभाले कच्ची पगडंडियों पर दौड़ती, उठती, गिरती रही। मैं चिल्ला रही थी, बचाओ बचाओ, मत मारो मत मारो, छोड़ो मुझे, छोड़ दो मुझे। मगर उनकी नजर में मेरे कुकर्मों का घड़ा भर चुका था और पाप बहुत गहरे हो चुके थे। तभी तो वहां सब के सब महान पावन लोग गूंगे हो गए थे, बहरे हो चुके थे। तमाशा हर किसी ने देखा मगर बोला कोई नहीं। बस कमजोर सदिक्कन पर एक और एहसान कर डाला उस रोज। उन्हीं हमदर्दों की ठोकरों ने उस दिन गिरा भी दिया सारा बोझ, मेरे जिस्म को हल्का कर दिया। मैं खून में लथपथ तड़पती रही, कराहती रही और फिर सदिक्कन मर गई उस रात। सदिक्कन सचमुच मर गई। हाँ हाँ, सदिक्कन पगली सचमुच मर गई और जी उठी थी श्रावणी, सदिक्कन रावणी। तब मेरा जन्म हुआ अगली सुबह। सदिक्कन रावणी को अब नया नाम मिला, रावणी, सदिक्कन रावणी। मैंने सोचा क्या बुरा है ये भी, और फर्क भी क्या था। बस मैं अब सदिक्कन पगली नहीं थी, सदिक्कन रावणी हो उठी थी, खूंखार हो उठी मैं। जब जब लोगों ने मेरे उलझे बाल मुट्ठियों में भरकर काट डाले, मुझ पर पत्थर उछालते, मारते, पीटते और घसीटते गांव से बाहर फेंकी गई कई दफा। बहुत खूंखार उठी थी और बदसूरत हो गई थी मैं। लेकिन सदिक्कन रावणी कतई कमजोर नहीं थी। रावणी कमजोर नहीं हुआ करती। मैं गुर्राने लगी, मैं डराने लगी, मैं पत्थर उठाने लगी, उछालने भी लगी। रावणी डरने की चीज थी। अब सदिक्कन रावणी डराने की चीज थी। कुत्तों का काटना बंद हुआ, भेड़ियों का खाना, गिद्धों का नोचना सब बंद हुआ, चीलों का खोजना बंद हुआ। गोश्त को ललचा के घूरने वाली नजरें कतरा के निकलने लगी, क्योंकि रावणी अब डरने की चीज थी। मेरे खौफनाक ठहाकों की गूंज से रूह कांप उठती पापियों की, क्योंकि मैं अब रावणी हूं, डरने की चीज हूं। और फिर कितना खौफनाक इंतकाम लिया मैंने गांव वालों से, अपने गदले जिस्म से एकमात्र कुएं को भी गंदला कर डाला। एक दिन छपाक की आवाज हुई और सदिक्कन रावणी कुएं में कूद गई चुपचाप। क्या सदिक्कन रावणी कुएं में कूद गई? अरे सुना, पगली कुएं में कूद मरी। हक्के बक्के रह गए थे सब, दहल गया था पूरा गांव। मेरा इंतजार पूरा हुआ, मेरा इंतकाम पूरा हुआ। पानी सोख लिया मैंने। उस दिन के बाद वो कुआं सूख गया। आज भी उसके करीब कोई नहीं जाता। डर गए थे सब, आज भी डरे हुए हैं सब।
मेरा बसेरा है उस कुएं के घने पीपल पर, सदियों से, आज भी और सदियों रहेगा। सदिक्कन मरी नहीं, वो कभी नहीं मरती। मैं आज भी जिंदा हूं, कुओं के पीपल पर, गलियों नुक्कड़ पर, सड़क चौराहों पर, गांव कस्बे और शहरों की सरहदों पर। देखना देखना पगली रावणी इंसानों की मंडियों में जी जी के मरती रहेगी और मर के जिंदा रहेगी हमेशा। मुझसे नफरत करना, मुझे हिकारत से देखना, मुझे पत्थर से मारना, लेकिन मुझसे डरना जरूर, समझे? मुझसे डरना, खौफ खाना, डरना जरूर। कुएं में आना, आज भी आवाज गूंजती है मेरी। हाँ, मैं सदिक्कन पगली हूं। हाँ हाँ, मैं सदिक्कन रावणी हूं। जानते हो लोगों, मैं सदिक्कन बोल रही हूं। सदिक्कन रावणी, सदिक्कन रावणी, सदिक्कन रावणी, सदिक्कन रावणी।